अस्सलाम वालेकुम। आज फिर एक हमारे साथ सैमसंग है 8 kg। इसमें मैटर ये है कि इसका गियर बॉक्स लोड के टाइम पे आवाज़ कर रहा है और इसकी बॉडी में बहुत ज़्यादा डैमेज हो चुकी है। अब इसको दोबारा से कम्प्लीटली प्रिपेयर करेंगे, फिर उसके बाद इसकी सर्विस है। अंदर से दिखाएं, ये इसकी सारी कंडीशन है। बाकी इसे कम्प्लीटली ओपन करेंगे पार्ट बाय पार्ट, तो फिर आपको और भी दिखाएंगे मजीद इसमें जो भी काम होगा और जो भी सर्विस के दौरान काम करेंगे वो सब आपको दिखाएंगे इंशाल्लाह। वीडियो के लास्ट तक जुड़ा रहिए। Kayak. करवाएंगे तो फिर ये हाल होगा। मसला ये होता है कि पानी ट्रेन नहीं हो रहा है, कपड़े गंदे चल रहे हैं, दैन एक्चुअली बहुत सारे मसले। तो कोशिश करा करें सारा में सर्विस करवा दें।